ये जगह तुम्हें कैसी लगी? आसपास कोई इंसान नहीं तो यही सही होगा। हाँ सही कहा, ये जगह बिल्कुल परफेक्ट है। सुई, 1 सेकंड के लिए बाहर आओगे प्लीज? हाँ बोलो मास्टर, क्या हुआ? मुझे बस ये देखना है कि जाइगेंटिसाइज स्किल के साथ तुम किस हद तक बड़े हो सकते हो। ठीक है, तो फिर सब सुई से बहुत दूर खड़े हो जाओ। दूर खड़े हो जाएं? इसे क्या लगता है ये बहुत बड़ा हो जाएगा? अरे हमें पता नहीं है ना ये कितना बड़ा होगा, इसलिए जैसा सुई ने कहा है हम दूर खड़े हो जाते हैं। सुई अब शुरू कर रहा है। देखो मास्टर, सुई खुद को इतना बड़ा कर सकता है। ये तो बहुत बड़ा हो गया। तो ऐसा होता है ह्यूज स्लाइम। मैं जिस ह्यूज स्लाइम से मिला हूँ ये उससे बहुत ज्यादा बड़ा है। अब अगर तुम भी इतने हैरान हो रहे हो तो मतलब सुई सच में बहुत ही यूनिक स्लाइम है।